दोस्तों, ये लड़कियां ऐसे ही चालाकी करती रहेंगी तो चश्मा बनाने वाली सारी दुकानें बंद पड़ के सूख जाएंगी। दरअसल दोस्तों, इस लड़की का कपड़े का दुकान होता है और आज यह लड़की अपने दुकान में काम कर रही होती है। तभी वहाँ पर एक लड़का आता है और इससे बोलते हैं, अरे दीदी, आपको पता ही है कि कुछ दिन बाद रक्षाबंधन आने वाला है, इसीलिए मेरी बहन मुझसे ऐसा चश्मा मांग रही है जिसे आज तक किसी ने भी नहीं देखा हो। और मैं उसे समझाने की बहुत कोशिश कर रहा हूँ, लेकिन वह अपने जिद पे अड़ गई है और बोल रही है, मुझे चाहिए, तो आप ही बताओ मैं क्या करूँ। क्या आपके पास कोई वैसा चश्मा है जिसे आज तक किसी ने भी नहीं देखा हो? अगर है तो मुझे दे दो। तब ये लड़की कहती है, माफ करना भाई, मेरे पास वैसा चश्मा नहीं है, लेकिन मैं आपके लिए एक न्यू डिजाइन का चश्मा बना सकता हूं और हिसाब से ये चश्मा आपके बहन को जरूर पसंद आएगा। तब ये लड़का कहता है, हाँ बना दीजिए, आपका जितना पैसा होगा मैं आपको दे दूंगा। तब ये लड़की बहुत ही अजीब तरह से उस चश्मा को बनाने लगती है। और जब बाइक और आपके पापा में से किसी एक को चुनना हो तो आप किसे चुनोगे? सिर्फ अपने पापा को चुनने वाले ही लाइक और सब्सक्राइब